ओके दोस्तों, तो आज के इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Oppo Reno 13 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं आ रही है या फिर से आवाज़ नहीं जा रही है, तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए। सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पर सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम पर कॉल लगाने पर आवाज़ न आने और न जाने की प्रॉब्लम है उसे सेलेक्ट करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे में ऑपरेटर का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। फिर ऑटो सेलेक्ट ऑन मिलेगा, तो इसे जो है वो ऑफ करना है। ऑफ करने के बाद थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, 10 से 15 सेकेंड के लिए ये सर्चिंग ले सकता है। फिर ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे ये सेलेक्ट हो जाएगा और ऑटो सेलेक्ट आपने जो यहाँ पे ऑफ किया है उससे जो है वो ऑन करिए। उसके बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा, ठीक है। तो फ़ोन को स्विच ऑफ करिए, ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल लगाने पर आवाज़ भी जाने लगेगी, साथ ही साथ आवाज़ भी आने लगेगी।